पुष्पा गुप्ता का प्यार भरा नमस्कार। दोस्तों, खांसी का नाम सुनते ही हम कितने परेशान उठते हैं, और जिसको खांसी या दमा होता है वो ही जानता है। इसे कहते हैं दम निकलने वाली। ऐसी जब खांसी आती है तो व्यक्ति बहुत परेशान होता है, तिल मिलाता है, रातों की नींद हो जाती है। तो और लगातार अगर पुरानी खांसी हो जाती है तो उसका मिटने में बहुत दिक्कत आती है। तो आज हम चर्चा कर रहे हैं आपके ऐसी खांसी की जो पुराने से पुरानी हो गई है, दमा का रूप उसने ले लिया है, और अगर आप चाहते हैं उस खांसी से छुटकारा, तो आपको बता रहे हैं हम कुछ होम टिप्स, आपके घरेलू नुस्खे। उन चीजों का अगर आप उपयोग करेंगे तो आपकी पुराने से पुरानी खांसी खत्म हो जाएगी। हाँ जी, मैं बात कर रही हूँ इन्हीं नुस्खों की। इसके लिए सबसे पहले आपको देखिए, प्याज हर घर में मिलती है। आपने प्याज ली और प्याज को आप कूट लीजिए, किसी भी चीज से दरगस लीजिए या ग्राइंडर से मिक्स कर लीजिए, और इसकी खुशबू को आप सूंघिए इस तरह से। प्याज की जो स्मेल है, इसको सूंघने से आपकी खांसी में राहत मिलेगी। आपने देखा जैसे हम प्याज को काटने करते तो आंखों से भी आंसू आता है। तो आपके अंदर का जो पूरा की पूरा एक सर्कुलेशन बनेगा। तो प्याज को आप नियमित कुछ दिनों तक सूंघेंगे तो आपकी खांसी को राहत मिलेगी। दूसरी एक जो सबसे अच्छी बात यह है कि अनार के जो छिलके होते हैं, ये खांसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अनार के छिलकों के लिए बोला भी जाता है। इसका आप पाउडर बना लीजिए। अनार के छिलकों का पाउडर बना के, और इसमें देखिए बराबर से आपने अनार के ये जो पाउडर है अनार का छिलकों का, आप ये लीजिए, और इतनी ही मात्रा में आप इसमें ये काला नमक डाल लीजिए। इनको आप जब इस तरह से करेंगे तो आपको इसके साथ थोड़ा सा शहद, आपके पास घर में बढ़िया शहद लीजिए, और थोड़ा सा इसमें आप शहद मिला लीजिए। इतना शहद की मात्रा आप मिलाएं कि ये आपका मिक्स हो जाए। तो इसके दो ऑप्शन आपके सामने रहेंगे। या तो आप इस तरह से शहद को मिक्स करके अच्छे से इसकी छोटी छोटी गोलियां बना के रख लें, थोड़ा सा अच्छी मात्रा में कर लें, और इसकी आपको छोटी छोटी गोलियां बना के रख लें। उनको आप चूस सकते हैं, या आप इसको अच्छे से शहद मिला के और चाट सकते हैं। ये आपकी खांसी में फायदा करेगा, आपकी खांसी को राहत मिलेगी, और पुराने से पुरानी आपकी खांसी चली जाएगी। एक आप अपना जो नियमित अभ्यास बनाए, जो एक काढ़ा, इसमें आप तुलसी के पत्ते लें। तुलसी के पत्तों में काली मिर्च और अदरक, इस तरह से थोड़ी सी लौंग डालकर काढ़ा बनाकर इसको नियमित रूप से अगर आप पिएंगे तो आपकी पुरानी से पुरानी खांसी खत्म हो जाएगी, और आप इस बीमारी से हमेशा के लिए राहत पा लेंगे। तो क्यों ना करें हम कुछ ऐसे अपने घरेलू नुस्खे जिनसे पुरानी से पुरानी हमारी ये जो जानलेवा खांसी की बीमारी है और दमा है, इससे मिट जाएगा। अदरक और शहद का उपयोग भी इसमें बहुत ज्यादा आपको लाभकारी रहेगा। तो इस तरह से घर, क्योंकि बाहर अगर आप डॉक्टर के पास जाएंगे, एंटीबायोटिक्स लेंगे, या आपको कुछ नींदों की इस तरह की कोई भी गोली लेनी पड़े, उससे अच्छा आप अपने घरेलू नुस्खों ले और इस बीमारी से राहत। इसी तरह से घरेलू नुस्खों में फिर हम मिलते रहें। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य।